दोनों जा रहे थे तभी ये लंबू बगल में कार खड़ी करके चंपा को घूमने को बुलाता है, जिसका पति जब उसे रोकता है तभी ये लंबू उसे दूर हटने को कहता है और चंपा को फिर से बुलाता है। लेकिन चंपा जब सोचती है तभी ये लंबू अपने जेब से आईफोन निकालता है, जिससे तो चंपा उससे पटने लगती है। तभी लंबू उसे कार की चाबी भी दिखाता है, जिससे तो चंपा अपने पति की हालत देखकर लंबू के साथ जाने लगती है। लेकिन उसका पति चंपा को रोकता है, लेकिन चंपा उसकी एक नहीं मानती और लंबू के साथ कार में बैठ जाती है, जिसको लंबू ले जाता है, जिससे उसका पति रोता रह जाता है। लेकिन यहाँ ये लंबू अपने घर पर पहुंचकर जल्दी से अपनी चंपा का गेट खोलकर अपने साथ घर ले जाता है, जहाँ जब चंपा को अपने साथ सोने को कहता है तभी लंबू की पत्नी आ जाती है, जिससे अब जो लंबू के साथ होता है उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो लंबू की पत्नी आते ही वो अपने काम पर लग जाता है।